हाँ, ए बी, ए फॉर एप्पल, बी फॉर बैलून, ए बी नहीं, ए बी। अच्छा ठीक है, ए और बी। ये देखो, सी, सी फॉर कैट। इधर देखो, बदमाशी नहीं, क्या पढ़ेगी? खाली ए भी पढ़ेगी। अच्छा ठीक है, ठीक है, ये तो पलटी कर देंगे, रुको। हाँ, ये तो ए भी ठीक है। ए फॉर एप्पल, बी फॉर बॉल। ये देखो, ई फॉर आई, आई मतलब आँख। ये देखो, आपका आँख है, ये आँख। चलो आज के लिए इतना ही पढ़ाई, ठीक है, और नहीं पढ़ेंगे। और पढ़ना है? अच्छा ठीक है, हाँ हाँ ठीक है, ठीक है, पढ़ेंगे पढ़ेंगे। ये लो, ए बी ना, ए फॉर एप्पल, बी फॉर बॉल।